हेलो एंड वेलकम गाइज, मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं सिट टेक रिव्यूज़। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को भी दबा दें। हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में हम बिल्ड करने वाले हैं अंडर 18,000 पीसी। तो यहाँ पर आप इसको अंडर 18,000 कह लीजिए, अंडर 20,000 कह लीजिए, कुछ भी आप कह सकते हैं, लेकिन एक्चुअल में इसका जो प्राइस है वो यहाँ पर 18,000 देखने के लिए मिलने वाला है। तो यहाँ पर हमने कुछ पार्ट्स जो है वो अलग अलग जगहों से हमने ऑर्डर किए हुए हैं और कुछ जो पार्ट्स हैं उन्हें हमने ऑफलाइन मार्केट से भी परचेस किया हुआ है। तो आप अपने हिसाब से जो पार्ट्स हैं उनको परचेस कर सकते हैं, जहां आपको बेस्ट डील मिल जाए आप वहां से इन्हें परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको जो पार्ट्स हैं उनके बारे में भी बताऊंगा, उनके स्पेसिफिकेशन के बारे में भी बताऊंगा और साथ ही साथ इनके प्राइस के बारे में भी बताऊंगा और कौन सा पार्ट हमने कहाँ से खरीदा है और कितने प्राइस में हमें पार्ट्स जो हैं मिले हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप कैसे अपने घर में ही पार्ट्स को लाकर, और या तो आप अपनी शॉप ओपन करना चाहते हैं या घर पर ही जो आप पीसी बिल्ड करना चाहते हैं वो आप कैसे कर सकते हैं, कितने कम से कम बजट में कर सकते हैं और कैसे आप कम बजट में अपने पीसी को बिल्ड कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं और साथ ही साथ पीसी बिल्ड करने का तरीका भी मैं आपको बताने वाला हूं। एक पूरी तरीके से गाइड करने वाला हूं आपको इस वीडियो में कि आप कैसे पीसी को बिल्ड कर सकते हैं और जो पीसी बिल्डिंग की वीडियो है वो भी मैं इसके साथ साथ ऐड करने वाला हूं। तो जानने के लिए वीडियो के लास्ट तक बने रहें हमारे साथ। और बात करें अगर इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस जो मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताने वाला हूं कि कितने प्राइस में हमें ये पार्ट्स देखने के लिए मिल जाते हैं और साथ में मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि कौन सा पार्ट मैंने कहां से परचेस किया हुआ है और आपको कहां पर इन पार्ट्स की बेस्ट डील देखने के लिए मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पर जो रखा हुआ है, जो ये जेब्रॉनिक्स का है कैबिनेट, जिसे मैंने ऑफलाइन मार्केट से परचेस किया हुआ है, इसका प्राइस जो है 1100 के आसपास आपको देखने के लिए मिल जाएगा। 1100-1150 में आपको ये आसानी से ऑफलाइन मार्केट में मिल जाएगा और यदि आप ऑनलाइन परचेसिंग करना चाहते हैं तो ऑनलाइन में भी आपको सेम प्राइस देखने के लिए मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं कुछ और पार्ट्स की, तो इसे मैं अभी साइड में उठाकर रख देता हूँ और बाकी पार्ट्स के बारे में आपको बता देता हूँ डिटेल से। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं मदरबोर्ड के बारे में। तो मदरबोर्ड आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमने गीगाबाइट A320M S2H को परचेस किया हुआ है। तो इसे हमने ऑनलाइन परचेस किया हुआ है और इसका प्राइस मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूँ। सारे पार्ट्स के प्राइस मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें हमें PS2 कीबोर्ड और माउस के लिए 2 पोर्ट्स देखने के लिए मिल जाते हैं और डी सब पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है, DVI पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है, एक HDMI पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है और USB 3.1 जो है वो इसकी 2 USB देखने के लिए मिल जाती हैं। 2 USB पोर्ट देखने के लिए मिल जाते हैं जो कि 3.1 को सपोर्ट करते हैं और 4 USB पोर्ट देखने के लिए मिल जाते हैं जो कि USB 2.0 को सपोर्ट करते हैं। उसके बाद हमें देखने के लिए मिल जाता है एक लैन पोर्ट और साथ ही साथ हमें इसमें जो है ऑडियो पोर्ट भी देखने के लिए मिल जाता है। तो ये जो मदरबोर्ड है ये हमें AM4 सॉकेट के साथ देखने के लिए मिल जाता है और ये जो मदरबोर्ड है ये DDR4 रैम को सपोर्ट करता है। बात कर लेते हैं दूसरे प्रोडक्ट के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सर्किल की जो हमने पावर सप्लाई परचेस की है CPH698V12 ये जो पावर सप्लाई है 400 वॉट की हमें देखने के लिए मिल जाती है। और यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि एक गेमिंग पीसी बिल्ड करने में हमने एक लोकल जो पावर सप्लाई का यूज क्यों किया है, तो नॉर्मल पावर सप्लाई का यूज क्यों किया है। तो ये जो आपके मन में क्वेश्चन चल रहा होगा, इसके बारे में मैं आपको इन सारे पार्ट्स की स्पेसिफिकेशन के बारे में बताने के बाद बताऊंगा। जो आप लोगों के जो माइंड में चल रहा होगा उसको मैं क्लियर करने वाला हूं। तो सबसे पहले हम इसके बाद बात कर लेते हैं रैम के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने कॉर्सएयर की रैम यूज की है DDR4 और जो कि 8 GB की रैम है और 3000 mAh जो है इसकी स्पीड है। तो काफ़ी अच्छी रैम हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है कॉर्सएयर की तरफ से। और इसकी जो प्राइस है अभी के, मतलब मैं जो अभी इस टाइम जिस टाइम जो वीडियो शूट कर रहा हूँ इस टाइम मैंने इसका प्राइस देखा काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। और तो यहाँ पर नवंबर की पैकिंग इस रैम में हमें देखने के लिए मिली है और
जो अभी मार्केट में इसका प्राइस चल रहा है करीब करीब 3500 के आसपास चल रहा है, 3500-3800 के आसपास। जितनी भी शॉप में मैंने पता किया 3500-3800 के आसपास हमें ये प्राइस देखने के लिए मिला। और सबसे मेन चीज मैं आपको बता दूं, यदि आप ऑनलाइन में भी इसका प्राइस चेक करेंगे तो काफी ज्यादा आपको इसका प्राइस देखने के लिए मिलने वाला है। 3500 के ऊपर ही इसका प्राइस देखने के लिए मिलेगा। और थोड़ी बहुत कुछ साइड होंगी जिसमें आपको 3500, 3400 या 3300 तक का प्राइस देखने के लिए मिलेगा। लेकिन इसके प्राइस के बारे में मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूं। बहुत अच्छी डील हमें इसमें मिल चुकी है, तो जानने के लिए वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें हमारे साथ। अब बात कर लेते हैं अगले प्रोडक्ट की, जो हमारा मेन प्रोसेसर जो है, तो इसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो प्रोडक्ट है हमने जो ऑर्डर किया हुआ था, ये है Ryzen 3 3200G, जो कि सेकेंड जनरेशन का प्रोसेसर है। और ये हमें वेगा 8 ग्राफिक के साथ देखने के लिए मिलता है, मतलब कि इंटीग्रेटेड इसमें ग्राफिक होता है। ये इसे जो AMD ने नाम दिया हुआ है, इसे AMD की तरफ से APU भी बोला जाता है। AMD के ये वे प्रोसेसर होते हैं जिनमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक देखने के लिए मिल जाता है। बात कर लेते हैं इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं AMD Ryzen 3 3200G विथ वेगा 8 ग्राफिक। इसमें 4 कोर और 4 थ्रेड देखने के लिए मिल जाती हैं। इसकी नॉर्मल स्पीड, जो बेस स्पीड है, वो 3.6 गीगाहर्ट्ज है। और इसकी जो मैक्स बूस्ट स्पीड है ओवरक्लॉकिंग के बाद, जो आप इसकी स्पीड निकाल पाएंगे, वो 4.0 तक आप इसकी स्पीड निकाल सकते हैं। तो ये सारे प्रोडक्ट्स हम इसमें यूज करने वाले हैं। और कैबिनेट के बारे में मैंने आपको बता चुका है पहले ही। तो इन सब के प्राइस मैं आपको बिल्ड के बाद बताने वाला हूं। तो काफी अच्छे प्राइस में हमें ये सारे प्रोडक्ट देखने के लिए मिल जाते हैं। तो सबसे मेन चीज मैं आपको बता दूं कि जब भी आप पीसी बिल्ड कर रहे हो, तो सबसे पहले चीज आपको ये देखनी है कि आपको कौन सा पार्ट किस शॉप में, और या तो ऑफलाइन या ऑनलाइन में, कहां पर आपको बेस्ट प्राइस में डील देखने के लिए मिल जाती है। ऐसा होता है कि यदि आप एक ही शॉप से सारे पार्ट्स को परचेस करने वाले हैं, तो हो सकता है कुछ पार्ट्स आपको वहां पर सस्ते मिल जाएं, बेस्ट डील वहां पर आपको मिल जाए। लेकिन कुछ जो एक दो पार्ट्स हैं, वहां पर आपको हो सकता है कि उसके प्राइस थोड़े से ज्यादा देखने के लिए मिल जाए, तो वहां पर आपका थोड़ा बहुत लॉस हो जाएगा। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो पार्ट्स आपको ऑनलाइन में सस्ते मिल रहे हैं, आप वहां से परचेस करें, और जो पार्ट्स आपको ऑफलाइन में सस्ते मिल रहे हैं, आप वहां से परचेस करें। और ऑफलाइन में भी आप 2-4 जो शॉप हैं वहां पर विजिट करके देख लें, वहां पर आपको अच्छी डील्स जहां पर भी मिले, आप उस शॉप से परचेस कर सकते हैं। और ऑनलाइन में भी आपको यही करना है कि जो आप ऑनलाइन में साइट विजिट करते हैं, उनमें भी आपको 2-3 जगह विजिट करके देख लेना है, जहां पर भी आपको बेस्ट डील मिल जाए, वहां से आपको इन पार्ट्स को परचेस कर लेना है। और अपने घर पर ही आप इसे कैसे बिल्ड कर सकते हैं, तो आगे मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने घर पर ही कैसे इसे बिल्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला था इस पावर सप्लाई के बारे में कि मैंने इसे क्यों यूज़ किया है। तो मैं आपको बता दूं कि ये सर्कल की तरफ से आती है पावर सप्लाई, और 400 वॉट इसमें पावर देखने के लिए मिल जाता है। सबसे मेन कारण इसका ये है इसको यूज़ करने का, कि यहाँ पर हम एक बजट पीसी बिल्ड कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने Ryzen 3 3200G का यूज़ किया है। इसमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक हमें देखने के लिए मिल जाता है। हमने अलग से कोई भी ग्राफिक कार्ड का यूज इसमें नहीं किया है, तो ज़्यादा पावर कंजप्शन हमें इसमें देखने के लिए नहीं मिलने वाला है। और अगर आप जब किसी ग्राफिक कार्ड को इसमें यूज करने वाले हो या अपग्रेड करने वाले हो अपने पीसी को, तब आप कोई नई पावर सप्लाई का यूज कर सकते हैं। यहाँ पर लेकिन मेरे को कहीं से भी ज़रूरत महसूस नहीं हुई इस प्रोसेसर के साथ में और इस पूरे बिल्ड के साथ में कोई हैवी पावर सप्लाई का यूज करने का। हाँ, यदि आपका बजट थोड़ा सा ज्यादा है, 2000-3000 रुपए आप और एक्स्ट्रा खर्च कर सकते हैं, तब आप एक और जो हैवी पावर सप्लाई है उसका यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कोई भी जरूरत नहीं है इस बिल्ड के साथ में कोई भी हैवी पावर सप्लाई का यूज करने की। हाँ, यदि आप कोई अलग से ग्राफिक कार्ड का यूज कर रहे हैं, थोड़ा सा हैवी पीसी बिल्ड कर रहे हैं, तब आप सर्कल की 450 VS 450 के साथ जा सकते हैं। और अदर कंपनीज की पावर सप्लाईज भी देखने के लिए मिल जाती हैं, आप उनके साथ भी जा सकते हैं। तो यही था मेन रीजन सर्कल 400 वॉट की जो ये नॉर्मल पावर सप्लाई हमने यूज की है। तो यहाँ पर कोई भी जरूरत नहीं थी कोई भी हैवी पावर सप्लाई का यूज करने की। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पीसी को बिल्ड करना। और लास्ट में आपको बताने वाला हूँ कि इन सभी प्रोडक्ट की प्राइस हमें क्या देखने के लिए मिले और किस प्राइस में हमने सारे प्रोडक्ट्स को खरीदा है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो फाइनली गाइस हमने पीसी बिल्ड करने के बाद उसे टेस्ट कर लिया है। हमारा ये जो पीसी का पावर है वो सक्सेसफुली ऑन हो चुका है और हमने उसे टेस्ट करके भी देख लिया है, पीसी प्रॉपरली वर्क कर रहा है। अब हम बात कर लेते हैं इसमें जो कंपोनेंट हमने यूज़ किया है उनके प्राइस के बारे में, जो कि मैंने आपको वीडियो के पहले ही बता दिया था कि इसके जो प्राइस हैं वो मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूँ। तो अब हम बात कर लेते हैं प्राइस के बारे में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जेब्रॉनिक्स का जो हमने कैबिनेट यूज़ किया है इसमें, तो उसका प्राइस मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। 1100 रुपये में हमें देखने के लिए मिला है ऑफलाइन मार्केट में। आप इसे ऑनलाइन भी परचेस करेंगे तो आपको 1150 के आसपास इसका प्राइस देखने के लिए मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं सेकंड पार्ट के बारे में, जो कि गीगाबाइट का मदरबोर्ड हमने यूज़ किया है इसमें, A320M S2H। वो हमें 3700 रुपये का देखने के लिए मिल जाता है विथ अपडेटेड बायोस। इसमें आपको परचेस करने के बाद बायोस को अपडेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये अपडेटेड बायोस के साथ आता है। अब हम बात कर लेते हैं Ryzen 3 3200G के बारे में, जो कि एक बेस्ट बजट प्रोसेसर है जो कि इंटीग्रेटेड ग्राफिक के साथ आता है। तो इसका प्राइस हमें मिल जाता है 7700 रुपये का, जो कि हमने ऑनलाइन मार्केट से परचेस किया हुआ है। अब बात कर लेते हैं रैम के बारे में। तो रैम जो हमने यूज़ की है कॉर्सैयर की 8GB 3000 मेगाहर्ट्ज़ की। तो ये इसका प्राइस मैंने जो कि आपको बताया वीडियो के फर्स्ट में ही कि इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया है ऑनलाइन और ऑफ़लाइन दोनों ही मार्केट में। लेकिन हमें ये ऑफ़लाइन मार्केट में एक शॉप से 2800 रुपये की डील मिल गई थी, जो कि काफ़ी अच्छी डील है। और आप भी यदि सर्च करेंगे तो आपको भी इस तरह की डील मिल सकती है, बहुत ही आसानी से मिल जाएगी ऐसी डील। आपको थोड़ा सा सर्च करना होगा, जो कि मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ वीडियो के फर्स्ट में ही। अब बात कर लेते हैं हम अपने फिफ्थ कंपोनेंट के बारे में। सर्कल की हमने PSU यूज़ की है पावर सप्लाई, जो कि 400 वाट की है, जो हमें देखने के लिए मिल जाती है 950 रुपये की। और मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका है कि मैंने इसमें जो है हैवी पावर सप्लाई का यूज़ क्यों नहीं किया। तो इसका जो टोटल कॉस्ट आता है वो आता है 16,250 रुपये। तो इसमें मैंने आपको बिल्ड बताया है 18,000 रुपये का, और इसमें जो कॉस्ट आ रहा है वो आ रहा है 16,250 रुपये का। तो बाकी का इसमें जो 1750 रुपये बचा हुआ है उसमें आप एक हार्ड डिस्क ले सकते हैं अपने हिसाब से, जितनी भी आपको चाहिए होगी, जितनी स्टोरेज आपको चाहिए होगी। मेरे पास ऑलरेडी हार्ड डिस्क पड़ी हुई थी, जो कि मेरे पुराने कंप्यूटर की पड़ी हुई थी, उसे ही मैंने यूज़ किया है। तो इसमें हार्ड डिस्क को मैंने इंक्लूड नहीं किया है, बट मैंने उसका प्राइस इसमें इंक्लूड कर दिया है, क्योंकि आप यदि कोई न्यू कंप्यूटर बिल्ड करेंगे तो आपको एक हार्ड डिस्क की ज़रूरत भी पड़ेगी, इसलिए मैंने इसमें हार्ड डिस्क का प्राइस भी इंक्लूड किया हुआ है 1750 रुपये, जो कि इनफ है एक हार्ड डिस्क के लिए। यहाँ पर हमने कंपोनेंट्स को अलग अलग मार्केट से परचेस किया हुआ है, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही जगह से हमने बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद इसे परचेस किया हुआ है। तो इसका जो टोटल कॉस्ट आया है सिर्फ और सिर्फ 18,000 रुपये आया है। और इसमें आप एक लोअर गेमिंग कर सकते हैं, मतलब कि आप 1080p में लो एंड मीडियम सेटिंग में आप काफ़ी अच्छी गेमिंग कर पाएंगे। यहाँ पर आपको 50 to 60 FPS आसानी से मिल जाएंगे। और अगर आप चाहें तो ये पार्ट्स जो मैंने परचेस किए हुए हैं आप एक ही जगह से परचेस कर सकते हैं। तो इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यदि आप सारे पार्ट्स परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, आप वहां से जाके इन सारे पार्ट्स को परचेस कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा बिल्ड था 18,000 में। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।